चलो। ये जो उस्ताद है ये इस मशीन का है, ये मशीन का उस्ताद है और ये इस मशीन का काम सीख रहा है। तो ऐसे ही ये लोग काम सीख जाते हैं, आस्ता आस्ता दोनों मशीनों का काम सीख जाएगा।
ये रोड के साथ हम वर्क कर रहे हैं, ट्रंच सिस्टम। ये जो ट्रंच लग रही है, ये इसके लिए जो अंदर है ना, लगाने हैं हमने दरख्त। जो न्यू दरख्त आएंगे जंगलात महकमे के, नर्सरी वालों के, वह यहाँ लगेंगे बड़े दरख्त। ये जो बड़े दरख्त नज़र आ रहे हैं, ये लगेंगे और कुछ लगे हुए हैं।